गाइस आज हम मेरे पास आईफोन क्लोन टाइप एक एयरफोन है। सो इसको आज हम रिपेयर करने वाले हैं। सबसे पहले देखते हैं इसका क्या ख़राब है, एक्चुअल में प्रॉब्लम किस में आ रही है। सो साउंड प्ले करके देखते हैं। सॉरी। और यार ये साउंड तो चालू हो चुका है फुल साउंड पे, और इसमें शायद साउंड नहीं आ रही है। हाँ जी, साउंड नहीं आ रही है तभी। हाँ आगे आ रही है। तो इसमें इशू है, इसमें यहाँ से कुछ प्रॉब्लम है। तो इसमें अगर प्रॉब्लम है तो इसको काट के रिपेयर करना पड़ेगा। और एक में से साउंड आ रही है, एक में से नहीं आ रही। इसमें से साउंड नहीं आ रही, उसमें से साउंड आ रही है। सो आज हम इसको रिपेयर करेंगे। सबसे पहले देखेंगे इशू क्या है। सो इसके लिए हमें मल्टीमीटर लेना पड़ेगा। सबसे पहले मल्टीमीटर लेंगे। मल्टीमीटर को लूप पे रखेंगे। लूप पे रखने के बाद इसका थोड़ा तो लूप पे रखने के बाद अब पता करेंगे माइक का प्लस पॉइंट कौन सा और इसमें ग्राउंड कौन सा है। तो इसका ये वाला ग्राउंड है जो दिख रहा है, ये ग्राउंड है, माइक प्लस है। तो चलो अभी इसको हम रिपेयर करते हैं। इसको हमें अभी पूरा क्लियर करना है। ये जैसे क्लियर हो जाता है इसको पहले हम काटते पूरा, और इसको हमें क्लियर करना पड़ेगा क्योंकि बाद में यूज़ करना हमें। तो गाइस अभी हम ये 4 वायर है इसमें, ग्रीन, गोल्डन, रेड और ब्लू। तो इनमें से रेड जो माइक का एम प्लस है, गोल्डन है वो ग्राउंड है, ग्रीन तो राइट है और ब्लू लेफ्ट है। तो इस तरीके से 4 वायर दिए गए हैं। तो इनमें से 4 वायर को हमें कनेक्शन करना है। तो आपको अगर इसका डायग्राम चाहिए टोटली डिटेल में समझा रहा हूँ मैं, आप वीडियो को देखते रहिए। आगे मैं टोटली दिखा रहा हूँ आपको कैसे और कैसे कनेक्शन करना है। तो उसके हिसाब से हम लेके काट देते हैं। सो गाइस हमने इनको चारों को काटा है उनके हिसाब से। तो 3rd नंबर पे जो है वो ग्रीन रहेगा, 4th नंबर पर ब्लू रहेगा। तो अभी हमें इन चारों को जलाना है। वायर को सही तरीके से जलाना है क्योंकि उसके ऊपर की जो कोटिंग लगी हुई है उसको सिर्फ उस कोटिंग के कारण उसके अंदर सप्लाई नहीं जाती है, और वो कोटिंग जैसे जलती है हमें उसको थोड़ा सा घिस लेना है। जैसे घिस लेते हैं फिर सप्लाई जाने लग जाती है, फिर हम इसको शोल्डर कर देंगे। तो अभी हमने इनको सही से जला है और घिस भी लिया है सही से। तो अभी इसको हम मल्टीमीटर से चेक करते हैं, अगर सप्लाई जा रही है तो सब कुछ सही है। तो सबसे पहले मल्टीमीटर लेंगे, मल्टीमीटर को बीप की एंगल पे सेट करेंगे और सबसे पहले ग्राउंड को लेंगे। ग्राउंड वायर जो गोल्डन है
उसको लेंगे, फिर ग्रीन या फिर ब्लू को लेंगे। अभी देखिए रीडिंग आ जाएगी। ये रीडिंग जो है वो स्पीकर की आ रही है। माइक में जैसे उल्टा वायर लग जाता है तो हमें बटन प्रेस करना पड़ता है, और सीधा लग जाता है तो कोई नहीं, रीडिंग दिखा देता है। अभी हम शॉल्डर मशीन लेंगे और इसको थोड़ा पहले हीट होने देंगे। तो अभी हम पहले शोल्डर मशीन को प्रेस लगा के शोल्डर वायर लगाते हैं। उसके बाद इसमें जो ऑलरेडी लगा हुआ था शोल्डर, उसको निकाल देते हैं। वो हो जाने के बाद हम वायर को लेंगे, वायर को भी शोल्डर करेंगे, सोल्डरिंग करेंगे। तो सोल्डरिंग करने का ये तरीका है कि हम पहले उसको थोड़ा पेस्ट लगाएंगे, फिर सोल्डर वायर को और सोल्डर मशीन को साथ में पकड़ेंगे तो सोल्डर हो जाता है। इस वायर में सोल्डर पकड़ना बहुत जरूरी है, जब इसमें पकड़ेगा तब सोल्डर होगा, नहीं तो सोल्डर नहीं होगा। इस बात का ध्यान रखिए। अब देखिए चारों को शोल्डर हो चुका है। जैसे ही शोल्डर हो जाता है तो सबसे पहले वाली जो पिन है, मतलब लास्ट वाली, तो लेफ्ट वाली रहेगी, ब्लू वाली। तो हम सबसे पहले ब्लू वाली को सोल्डरिंग कर देते हैं। जैसे ब्लू वाली सोल्डर हो जाती है, हम ग्रीन वाली को सोल्डर कर देते हैं। थर्ड वाली गोल्डन रहेगी, फोर्थ वाली माइक प्लस रहेगी, एम प्लस रहेगी। Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. ये ब्लू वाला रहेगा, सबसे फर्स्ट वाला जो है वो लेफ्ट का रहेगा, ब्लू वाला। मिडल वाला जो सेकंड वाला जो रहेगा वो राइट वाला रहेगा, ग्रीन वाला। थर्ड वाला रहेगा गोल्डन वाला, और फोर्थ वाला रहेगा एम प्लस। ब्लू ए लेफ्ट वाला, ग्रीन राइट वाला, थर्ड वाला गोल्डन रहेगा, फोर्थ वाला एम प्लस राइट रहेगा, रेड रहेगा माइक का एम प्लस। इस तरह से इनका कनेक्शन होता है। अभी हम मल्टीमीटर लेके इसको चेक करते हैं। तो मल्टीमीटर को बीप पे रखते हैं और इसके माइनस पॉइंट पे, मतलब ग्राउंड पे और
लेफ्ट राइट पे चेक करते, तो वो फिलहाल तो नहीं आ रहा है, मतलब इसका मतलब ये उल्टा है, प्लस पे प्लस कनेक्टेड है। जब तक हम बटन नहीं दबाएंगे तब तक प्लस और प्लस का सप्लाई नहीं जाएगा। अगर हम इसको उल्टा करते हैं तो सप्लाई दिखाएगा। सभी हम ग्राउंड में कनेक्ट करके लेफ्ट राइट चेक किया तो सही दिखा रहा है। अभी हम मोबाइल को अटैच करके देखेंगे। Hey there. Subscribe to my channel और बटन प्रेस and कर also देते press this सही से bell चल रहा icon. है। इसके बाद हम मोबाइल को अटैच करके देखेंगे कि क्या हमारा काम हुआ है या नहीं हुआ है। अभी हम इसको मोबाइल कनेक्ट करके देखेंगे। ये लगाया मैंने पिन और इसमें इंडिकेट कर रहा है, मोबाइल पे दिखा रहा है कि कनेक्टेड है। अभी हम एक सॉन्ग प्ले करके देखते हैं साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है सही से। सॉन्ग तो प्ले कर दिया और साउंड को फुल कर देता हूँ। देखिए लेफ्ट से भी आ रहा है, राइट लेफ्ट दोनों काम कर रहे हैं। दोनों साइड से सही तरीके से आवाज़ आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। गाना फ्यूज करते हैं यहाँ से और बटन प्रेस करके भी दिखा रहा हूँ। सॉन्ग प्ले भी हो रहा है और फ्यूज भी हो रहा है। अभी हम इसको, हमारा काम हो चुका है। अभी हम इसको पैक कर देते हैं, जैसे निकाला था वैसे लगा देते हैं। Invincible. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.